गुड मॉर्निंग फ्रेंड, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सोन क्लिनिक। आशा करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपको मेट्रोजिल आईबी जो कि 500 मिलीग्राम में इंजेक्शन आता है, जिसका फार्मूला है मेट्रिंडाजॉल 500 मिलीग्राम। फ्रेंड, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है जो कि एंटीबायोटिक कैटेगरी में आता है। इसमें मार्केट में और भी कंपनियां हैं जो कि अपने ब्रांड को अवेलेबल करा चुकी हैं। कुछ कंपनियों का नाम हम आपको बता रहे हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल है। फ्रेंड्स, मेट्रोजिल जीवी फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का बहुत ही इफेक्टिव एंटीबायोटिक है। फ्रेंड्स, और भी कंपनी के एंटीबायोटिक जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं, मेट्रोजिल, पावरजिल, ये सब कंपनी के ब्रांड नेम है जो कि आपको मार्केट में 500 मिलीग्राम में मेट्रोंडाजॉल आईबी इंजेक्शन आपको मार्केट में अवेलेबल मिलेगा। फ्रेंड्स, हम आपको आगे वीडियो में बता रहे हैं ये बैक्टीरिया को किल करने में बहुत ही हेल्पफुल मेडिसिन है आईबी इंजेक्शन, जो कि किसी भी प्रकार की ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को किल करने में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। फ्रेंड्स, मेट्रोजिल नाम से आईबी इंजेक्शन बहुत ही इफेक्टिव इंजेक्शन है। हम आपको वीडियो में आगे बता रहे हैं किन किन कंडीशन में यूज किया जा सकता है, किन किन बीमारियों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, डायरिया केसों में आप एडल्ट में यूज कर सकते हैं। डायरिया में पेशेंट को बार बार लेटिंग की शिकायत होती है, बार बार लूज मोशन होगा, मोशन जो हो पतले होगा, बार बार होगा, बार बार लेटरिन होगी, जो कि दिन भर में 10 से 15 बार व्यक्ति को लेटरिन जाना पड़ता है। मोशन लूज हो जाता है, पतला होता है, पानी कलर का भी होता है। फ्रेंड्स, उसमें आप चाहे बच्चों में हो चाहे एडल्ट में आप 100 मिलीग्राम 100 ml का ये पैकिंग होता है। 500 मिलीग्राम का आईवी होता है। आप एडल्ट में 12 एज के एबव में आप सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम यूज कर सकते हैं। बच्चों में यूज करने के लिए आप अपनी कंसल्ट फिजिशियन से नज़दीकी कंसल्ट करके डोज को डिवाइड कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव इंजेक्शन है। फ्रेंड, डिसेंट्री में आप अगर पेची शिकायत हो, पेट में मरोड़ हो, बार बार हाँव की शिकायत हो, तो आप उसमें भी यूज कर सकते हैं। डोज वही सेम रहेगा। एडल्ट में 500 मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम, बच्चों में डोज डिवाइड करके आप यूज कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। फ्रेंड, डेंटल इन्फेक्शन में अगर मसूड़ में सूजन हो, पानी लग रहा हो, हल्का फुल्का ब्लड की शिकायत हो, तो आप उसमें यूज कर सकते हैं। दांत टीस रहे हों तो आप उसमें यूज कर सकते हैं। निमोनिक केसों में व्यक्ति के फेफड़े में पानी भर जाता है, चाहे वो बच्चा हो चाहे एडल्ट हो, व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ हो, बलगम शिकायत होगी, सीने में दर्द होगा, कभी कभी व्यक्ति को छींकी भी आती है, फेफड़े में सूजन भी आ जाता है। तो इसमें आप निमोनिक केसों में यूज कर सकते हैं। आप ब्रोंकाइटिस में भी यूज कर सकते हैं। ब्रोंकाइटिस में व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होगी, फेफड़े में सूजन आए, बलगम की शिकायत, सीने में दर्द, फीवर की शिकायत, कभी कभी व्यक्ति को पस की भी शिकायत रहती है, खांसी के साथ में बलगम भी आ सकता है। आप उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। आप सर्जरी के केसों में सर्जरी के पहले भी यूज कर सकते हैं। सर्जरी के बाद अगर घाव न भर रहे हों पेशेंट के, बार बार इन्फेक्शन हो रहा हो, पस की शिकायत हो, तो आप उसमें एडल्ट में सुबह दोपहर शाम यूज कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है मेट्रोजिल आईबी मेट्रिंडाजॉल। फ्रेंड्स, स्किन के इन्फेक्शन में यूज कर सकते हैं। अल्सर के केसों में यूज कर सकते हैं। व्यक्ति को अल्सर की शिकायत हो, पेट में दर्द हो रहा हो, तो आप मेट्रोजिल आईबी का यूज कर सकते हैं। यूटीआई इन्फेक्शन में यूज कर सकते हैं, चाहे वो एडल्ट में, महिलाओं में, चाहे बच्चों में, चाहे पुरुषों में हो। आप यूटीआई इन्फेक्शन में व्यक्ति को पेशाब में जलन होगी, बार बार पेशाब जाना पड़ता है, दर्द होता है, यूरिन सही नहीं हो पाता, उस कंडीशन में आप यूज कर सकते हैं। महिलाओं को जननांगों में इन्फेक्शन हो, आप उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। महिलाओं में पेल्विक समस्या होती है, आप उस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। एब्डाउन इन्फेक्शन यूज कर सकते हैं। व्यक्ति को पेट में दर्द हो रहा हो, सूजन हो, मेट्रोजिल आईबी का यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, और भी डिजीज हैं जिनमें आप मेट्रोजिल आईबी का यूज कर सकते हैं। सर्जरी के बाद भी यूज कर सकते हैं। आपको बार बार पस की शिकायत हो, घाव ना हील कर रहा हो, तो आप उसमें यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम आगे वीडियो में बता रहे हैं
आप एडल्ट में सुबह दोपहर शाम IV 500 मिलीग्राम इंजेक्शन यूज कर सकते हैं, जो कि 100 ml पैक में आता है। छोटे बच्चों में यूज करने के लिए आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसकी कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे वॉमिटिंग की शिकायत होना, सर में दर्द, कमर में दर्द, पेट में दर्द, चक्कर आना, आंखों के सामने धुंधलापन होना, ये सब मेट्रोजिल IV के साइड इफ़ेक्ट हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की समस्याओं का समाधान हो सके। फ्रेंड्स, हम अपने चैनल के माध्यम से नई नई मेडिसिन के बारे में जानकारी देते रहेंगे, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की समस्याओं का समाधान हो सके। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलने तक नमस्कार, ओके बाय।